अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के नए सबक के साथ अस्साद स्कूल सिस्टम में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, आज का सबक है हमारा लॉन्ग साउंड ऑफ वावल्स। बट बिफोर टू नो व्हाट आर लॉन्ग साउंड ऑफ वावल्स, आई वुड लाइक टू रिपीट द प्रीवियस लेसन शॉर्टली। डियर स्टूडेंट्स, फोनिक्स के फर्स्ट लेसन में हमने अल्फ़ाबेट्स को सॉर्ट आउट किया था कंसोनेंट और वॉवल्स में, और वॉवल्स की शॉर्ट साउंड हमने पढ़ी थी और शॉर्ट साउंड्स को मैंने उर्दू में मेंशन किया था। बेशक साउंड्स को उर्दू में मेंशन करना परफेक्टली तो दुरुस्त नहीं होता, लेकिन मैंने किसी हद तक कोशिश की कि आप इसको समझ पाएं। जैसे एक ही शॉर्ट साउंड को मैंने अलिफ बड़ी से शो किया, ए एप्पल, ई ए, उस पर जबर डाला यानी स्ट्रेस, एक, आई ई इंक, ओ ऑरेंज, यू आ अप। ओके बच्चों, आज हम पढ़ेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ वावल्स। लॉन्ग साउंड ऑफ वावल is not an other sound of vowel, but it is the name of vowel itself. Long sound of vowel is not an other sound, but it is the name of vowel itself. ये कोई लंबी सी कोई साउंड नहीं है, बल्कि ये वावल का नेम ही होता है। अब बच्चों को लॉन्ग और शॉर्ट साउंड को समझने के बाद ये कंफ्यूजन होती है कि कब लॉन्ग साउंड करनी है और कब शॉर्ट करनी है। तो बच्चों, जैसे हमने साइलेंट ई के टॉपिक से पढ़ा था कि एंडिंग ई वर्ड में ई से पहले वाले वावल की साउंड को लॉन्ग करना होता है, जैसे बेक, केक, पाइन के वर्ड हमने एग्जाम्पल के तौर पे पढ़े और समझे थे। इसी तरह लॉन्ग साउंड ऑफ वावल के जो सेकेंड पार्ट है उसको हम पढ़ेंगे वावल टीम से। वावल टीम का कंसेप्ट है when two vowels go walking, the first does the talking। जब हमारे पास दो वावल होते हैं तो क्या होता है, फर्स्ट वावल जो है ना वो सिर्फ बात करता है, यानी वो अपनी साउंड को प्रोड्यूस करेगा, और जो सेकंड वावल है वो खामोश रहेगा, becomes silent, and first vowel produce the long sound। आपको इस डमी से भी समझ आ रही होगी कि फर्स्ट वावल प्रोड्यूस साउंड एंड सेकंड वावल becomes silent। तो बच्चों, मैंने ये पेयर लिए एग्जाम्पल के लिए, ठीक, और उनकी एग्जाम्पल यहाँ पे मेंशन किए। चलिए इनकी प्रैक्टिस करते हैं। ए आई, ई ए, डबल ई, ई वाई, ए वाई, ओ ई, यू ई, आई ई, ओ डब्ल्यू, ओ ए, यू आई। पेयर के हमारे पास एग्जाम्पल है सेल, ब्रेन, मेल, क्लेम। तो यहाँ पे आई सेकंड वॉवल है, ये साइलेंट हो गया, और ए का नेम हम साउंड करेंगे। फिर सेकंड पेयर में हमारे पास है ई ए को साइलेंट करेंगे, ई पे स्ट्रेस करेंगे, यानी ई साउंड बिकम स्ट्रोंगर। तो यहाँ सब ए को मैंने कट किया और ई की साउंड को हम लॉन्ग करेंगे, क्रीम, ड्रीम, बीट, टीम। ए बिकम साइलेंट, ई साउंड बिकम स्ट्रोंगर। नेक्स्ट डबल ई में फर्स्ट को हम स्ट्रोंगर करेंगे, यानी नेम साउंड करेंगे, और सेकंड ई को साइलेंट कर देंगे। ओके बच्चों, नेक्स्ट है हमारे नीट, सीड, स्वीट, ट्री। नेक्स्ट पेयर है हमारे पास ई वाई में वाई बिकम साइलेंट एंड ई साउंड स्ट्रोंगर, की, टर्की, हनी, मनी। फिफ्थ पेयर इज ए वाई बिकम साइलेंट and a sound becomes stronger, stay, spray, Friday, clay, or Y sound silent. Next pair is O E silent and O sound become stronger, to, ho, do, jo. Next is U E silent, sound becomes silent, U sound become stronger,
ड्यू, क्लू, ट्रू, ब्लू. E silent. Next pair is I, E. In I, E becomes silent and I sound becomes stronger. Pie, lie, die, tie. Next is O, W. W sound become silent and O sound become stronger. इस पे हम स्ट्रेस देंगे. Snow, blow, show, flow. O, A साइलेंट एंड O स्ट्रांगर. देखिए बार यहाँ पे ये इसकी एग्जाम्पल है हमारे पास कोस्ट, बोट, टोस्ट, रोस्ट. लास्ट पेयर इज U, I. In pair U, I become silent and U become stronger. Juice, bruise, suit, fruit. यहाँ I साइलेंट होगा. अब बच्चों नेक्स्ट ये कि भी अब हमने इनकी प्रैक्टिस कैसे करनी है. वैसे जैसे हमने साइलेंट ई वाले लेसन में हमने अपना फेवरेट लेसन लिया था और उसमें एंडिंग ई वाले वर्ड्स की एक लिस्ट बनाई थी और फिर हमने उसको रीड आउट किया था. इसी की भी सेम ऐसे लिए हमने अपना फेवरेट लेसन चूज़ करना अपनी रीडिंग बुक से और फिर इन पेयर्स वाले वर्ड्स को तलाश करना है, उनकी लिस्ट बनानी है ऐसे और फिर उनको हमने रीड आउट करना है ताकि हमारी प्रैक्टिस अच्छी सी हो जाए. आज का लेसन इतना ही था. अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.